सारे रोल बनके तैयार हो गए हैं। अब इस रोल को टैप के आकार का काटने के लिए इस मशीन से सेट किया जाता है और ये भाई साहब लगातार एक साइज के टैप को काटते रहते हैं और अब इसको पैक किया जाता है और साथ ही साथ टैप के ब्रांड के स्टिकर को भी लगा दिया जाता है।